देख भाई, हम महिला खुदागंज से बोल रहे हैं, गुंडा ग्रुप से। आप लोगों से गुजारिश है, सारे सारे दोस्तों से, कि अगर कोई अनजान लड़की आपको गिफ्ट दे तो कृपया उसे ना लें। इसलिए रक्षाबंधन आने वाले हैं, उसमें राखी भी हो सकती है और आपकी जरा सी लापरवाही की वजह से आप भाई बन सकते हैं। इसलिए भाई, जितना जल्दी हो सके सबके पास ये मैसेज, हर एक गुंडे लड़के के पास में मैसेज पहुंच जाना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद। आई लव यू।